दोस्तों हाल ही में हुए मौसम चेंजेस की वजह से बहुत सारे लोगों को गले में जलन की समस्या हो गई है, जैसे जुकाम और गले में जलन दोनों की कंडीशन देखने को मिल रही है। तो इसके लिए आप सबसे बढ़िया है गुनगुने पानी से गरारे करें, थोड़ा सा नमक उसमें मिला लें ताकि आपका जो कफ आ गया है गले में तो निकल जाएगा। इसके अलावा आपको अगर टेबलेट्स लेनी है तो आप एंटीकोल्ड टेबलेट जो मेडिकल पे आसानी से मिल जाती है, एंटीकोल्ड टेबलेट के साथ अमोक्सिसिलिन या एजिथ्रोमाइसिन टेबलेट ले लें। 2 या 3 दिन के लिए अगर आप टेबलेट लेंगे उसमें आपके गले की दर्द और ये जुकाम की जो समस्या है वो ठीक हो जाएगी और आपको खांसी होने से बच जाएंगे। क्योंकि अगर आपने इस पर ध्यान नहीं दिया, इसको इग्नोर किया तो आपको खांसी हो सकती है और इसके लिए फिर आपको इंजेक्शन वगैरह फिर हायर एंटीबायोटिक लेनी पड़ेगी।